तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू शॉर्ट्स। तो आज की शॉर्ट्स वीडियो में भाई एक बैड न्यूज़ है जो कि भाई होने वाला है मेरे एग्जाम से रिलेटेड। तो भाई मेरा जो आज एग्जाम होने वाला था केमिस्ट्री का, जिसके लिए भाई मैंने एक शॉर्ट्स बना के आप लोगों को बताया भी था, वो एग्जाम भाई पोस्टपोन हो गया, एक्सटेंड हो गया भाई 15 अक्टूबर के लिए। क्योंकि भाई 4 अक्टूबर को जो एग्जाम होने वाला था वो पोस्टपोन होके एक्सटेंड होके भाई 15 अक्टूबर को हो चुका है। तो इसकी वजह से भाई काफी ज्यादा प्रॉब्लम मेरे को फेस करने को मिल रहा है यार। अब आप लोग बोलोगे ये काफी अच्छा चीज है, बट नहीं भाई, मेरे लिए अच्छा चीज नहीं है। क्योंकि भाई एक बर्डन रहता है ना, बर्डन तो नहीं रहता है बट एक रहता है ना कि इतना पढ़े थे, याद किए थे, समझे थे, अब वो उतना दिन बाद फिर से एक बार रिवाइज करो, तो वही बात है। अब रिवाइज करना पड़ेगा उतने दिन बाद। एंड बाकी भाई मेरा अब दूसरा एग्जाम जो है इंग्लिश का है, तो इंग्लिश के लिए अब मेरे को प्रिपरेशन करना है। एंड जो केमिस्ट्री का था वो तो अब पोस्टपोन हो गया, अब कुछ दिन बाद भाई उसका रिवीजन फिर से मेरे को करना पड़ेगा। यही भाई एक छोटा सा दिक्कत है, तो मैंने सोचा भाई आप लोगों को शॉर्ट्स के माध्यम से बता दिया जाए।